करेंगे, क्या करेंगे, हमको तो बताते हैं कस्टमर को। तो भैया देख, तो गाइस आज की वीडियो हमारी न्यू टाटा पंच पे है, जिसका आज हम लेफ्ट साइड का डोर डेंटिंग पेंटिंग करेंगे। तो गाइस बने रहे वीडियो के साथ। तो गाइस वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ताकि हम जैसे न्यू वीडियो डालें तो सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन आ जाए। गाइस अभी हम पैनल का रंग उतार रहे हैं ताकि हमारी मशीन उसमें लग सके। डेंट निकाल रहे हैं बिगैर काटे फिटे, बिगैर फिटिंग खोले अंदर से। तो गाइस बाहर से डेंट पुल कर रहे हैं। अब उसके पे ग्लैंडर मार रहे हैं, क्योंकि जो हम डेंट निकालते हैं ना मशीन से, उसमें छोटे छोटे डॉट बन जाते हैं वेल्डिंग के। तो गाइस उसको ग्लैंडर से प्लेन करते हैं। तो गाइस ग्लैंडर मारने के बाद हम इसको फिनिशिंग कर रहे हैं ताकि इसके ऊपर बॉडी फिलर लग सके। पट्टी लगा रहे हैं ताकि जो हमारे स्मूथ से डेंट रहते हैं उनको कवर अप कर सकें। तो गाइस अब हम पट्टी को रगड़ रहे हैं, क्योंकि इतनी मोटी पट्टी हम रख नहीं सकते पैनल पे, क्योंकि वो ना पापड़ी बन के उतरने लग जाती है। ये पैनल पे दूसरी पट्टी लग रही है, एनसी पट्टी। अब इसको भी रगड़ेंगे। तो गाइस अब हम इसकी टेपिंग कर रहे हैं पैनल पे, क्योंकि इस पे अस्तर बजेगा, यानी कि फर्स्ट कोट बजेगा, क्योंकि वो दूसरी जगह और ना पड़े, इसलिए हम गाड़ी को कवर अप कर रहे हैं। और इसमें थोड़ा सा ये लैकर चुक गया है। कोई दिक्कत नहीं इस बात की, ये रबिंग
वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। तो गाइस चैनल को सब्सक्राइब कर ले।